अब आपको गंगा जल खरीदने पर भी 18 फीसदी टैक्स देना पड़ेगा कैसा लगा मोदी जी का ये उफार कम सिकम अब तो आप मान लीजिए धर्म के नाम पर सत्ता की रोटिया सेकने वाली ये सरकार सच में किसी की नहीं है हर रोज आख खुलते ही पीएम मोदी जनता को महंगाई का एक नया तोहपा थमा देते हैं भारी भरकम टैक्स थोप कर मोदी सरकार जनता का खून चूस रही है और अब तो हद ही हो गई गंगा जल पर भी टैक्स लगा दिया मोदी जी कम से कम गंगा मैया को तो छोड़ दीजिए इस पर तो टैक्स मत लगाईए मोदी जी का आदेश है तो अब आपको गंगा जल पर 18 फीसेदी टैक्स देना ही पड़ेगा वैसे लोगों की धार्मिक भावनाव से खेलना गरीबों को सताना मोदी जी की पुरानी आदत है आज देश महेंगाई के बोच तले ऐसे डूबा है कि माता पिता अपने बच्चों के लिए दूद तक नहीं खरीद पा रहे दो वक्त की रोटी का जुगार करना भी मुश्किल है देश में पड़े लिखे बेरोजगारों की फौज खड़ी है लेकिन मोदी जी को ना तो कुछ दिखाई देता है और ना ही कुछ सुनाई देता है खेर अब जनता ने भी तारा शहा की विदाई का मन बना लिया है जुड़े का भारत जीतेगा इंडिया